राज्य में किसी दिन खरार आश्वस्ति मिलवा पर पुणी बढ़ी ताती तेबे एभली ताती आसंता 5 दिन पर्यंत लगी रही पाणीपाग विभाग पक्षर आसुची सूचना। आहरी 3 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि हो पारे। यारी भितर गरम एवं गोळगोळी राज्यवासी को खूब प्रभाव पकाइबो। किंतु आसंता 24 घंटा अर्थात आज संध्या बेलू कालबैशाखी प्रभाव में दक्षिण उपकूल ओडिशा सहित उत्तर जिला गुड़िक राज्य देखा मिलिबो बड़ वर्षा। कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा पवन होगाकू जाउछि। तेबे केउ सब जिला गुड़िक आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी कर दैछि। चलंतु देखिबा किंतु ता आगुर आपण माने वीडियो को लाइक करि नियंतु, ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी आपण मानकर केउ जिला कमेंट कर जणांतु। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशक मनोरमा महांती कहवा मुताबक आगामी 24 घंटे गोलगोल स्थिति जारी रहिबो। वर्तमान आर्द्रता बहुत अच्छी, तापमात्रा बढ़िया संभावना रही। 29 और 30 तारिख में कालबैशाखी प्रभाव में किसी जिला गुड़िक वर्षा होगा नहीं सूचना जारी कर तेबे आगामी 4 दिन भितर समय अनुसार केरल छुईबा मौसुमी। तेबे ओडिशा को मौसुमी छुईबा 4 दिन पूर्व ही आकलन कर चलित वर्ष ओडिशार किछि स्थान में कम वर्षा हो पारे, किछि जगार मेघपाग रहिबो, किंतु चलित वर्ष किछि जिल्ला रे नियंटिया वर्षा स्थिति रहिबो बोली पूर्वानुमान करा जाउछि। तेबे आसंता 24 घंटा अर्थात 29 तारिख पर्यंत मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, सेपटे केन्द्रापड़ा, कटक, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक, केउंझर, मयूरभंज, बालेश्वर एवं सुंदरगढ़ जिला को सतर्क सूचना जारी कर सब जिला गुड़िक सामान्य वर्षा पवन होगा सहित बिजुली घड़घड़ी गोटे कि 2 स्थान में देखा मिल पारे। तेबे आसंता 30 तारिख बेलू यार प्रभाव अधिक रहिबो। कालबैशाखी प्रभाव में प्राय दक्षिण उपकूल जिला मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, नवरंगपुर, कलाहांडी जिले में ता सहित केउंझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़ एवं झारसुगुड़ा जिला को बिजुली घड़घड़ी सहित मध्यम धरणर वर्षा हेबा लागि येलो वार्निंग सतर्कता जारी कर सब जिला गुड़िक गस्टी विंड जहाँकि 40 ରୁ 50 किलोमीटर पर्यंत रही पारे। तेबे पवनर बेग अधिक रही किसी स्थान में क्षयक्षति हो पारे। तेबे आसंता 1 ରୁ 2 तारिख पर्यंत मालकानगिरी, कोरापुट, कलाहांडी, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, नयगड़ा, अनुगुल, ढेंकानाल, केउंझर और मयूरभंज जिला को येलो वार्निंग जारी कर ठीक यही सब जिला गुड़िक पवनर बेग बढ़ी 40 ରୁ 50 किमी घंटा प्रति रही पूर्वानुमान कर सब जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी मात्रा अधिक वर्षार परिमाण बहुत अधिक रही पूर्वानुमान कर तेबे गत 24 घंटा मध्य प्राय जिला गुड़िक वर्षा देखा मिलूँ। सबुठ अधिक वर्षा सुंदरगढ़ लौणीपरार 11.0 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर सबुठ अधिक तापमात्रा झारसुगुड़ा 42.2 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर।